हेलो दोस्तों, जैसे कि हमने बताया था, मैं हूं सुमित और मेरे फिशिंग चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में बताया गया था कि अगले वीडियो में हम बताएंगे कि चाराई में कौन सी टोप यूज़ करना चाहिए। जो कर्ड मसाला का चाराई था, अभी हम इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। यह है गेहूं का आटा, इसमें डालेंगे हम अभी। हमें बस इतना ही चाहिए क्योंकि इतने से हमारा काम हो जाएगा। और इसके साथ डालना है इसके साथ जो जो सामान डालना है ये आपको हम दिखा रहे हैं। यह है मधु, जिसको हानि कहते हैं, और ये है प्योर देसी घी, देख सकते हैं आप। अभी हम इसमें घी डालेंगे, घी। अभी हमने इसमें थोड़ा सा घी डाल दिया। ये देखिए, हमने घी डाल दिया इसमें। मेरे पास स्टैंड नहीं है, इसलिए थोड़ा देखने में दिक्कत होगा। और थोड़ा सा घी डाल दिया हमने। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे हम। इसको इस तरह से मिक्स करना है कि हर साइड में ये एकदम सा फिक्स हो जाइए। हो सके तो इसको दोनों हाथ से मिला दीजिएगा, फुल इस तरह से। हम कोशिश करेंगे कि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। साथ में रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर कर देना भाई लोग। अभी इसके साथ जो सामान हम डालेंगे वो है मधु। जो मधुमक्खियाँ कलेक्ट करते हैं फूल से, वही है। ये ओरिजिनल देसी मधु है। अभी हम इसको जितना चाहिए हमें, इसको इतना ज़्यादा नहीं देना है। और ये बेड में हमेशा नया और फ्रेश मधु ही यूज़ करें। पुराने बासी मधु से वो सिर्फ चाराई में ही इस्तेमाल करना तो अच्छा है, क्योंकि उसमें जो खुशबू होता है वो बहुत कड़क होता है, और तेज़ स्मेल की वजह से वो बेट खाते नहीं, उसमें सिर्फ उसके सिर्फ आसपास ही घूमते रहेंगे।
इस तरह से मिला दीजिए। अभी हमें पानी चाहिए होगा तो हम पानी लेकर अभी आते हैं। इसको पानी से अच्छी तरह से मिला के, जैसे रोटी बनाते हैं वैसे इसको भी बनाना पड़ेगा इसको। ये बहुत अच्छा स्मेल आ रहा है, इसको खाने का मन कर रहा है मेरे को। अभी हम इसमें डालेंगे पानी, थोड़ा सा पानी डाल दिया है इसमें। अभी इसको हम अच्छी तरह से मिलाएंगे। हमें और थोड़ा सा पानी चाहिए तो हम दे देते हैं इसमें। हमने इसमें पानी दे दिया है। ना जल बोतल রেখে দিয়ে চলে গেলাম। তোমার লোকটা আছে আটা খেলে খেলে খুলে দিচ্ছি, এই সময় পেট পুরে খেলে अभी हम इसमें थोड़ा सा आटा मिक्स करेंगे क्योंकि ये कुछ ज़्यादा ही लचीला हो गया। क्योंकि इस तरह इसको रखना है। इसको ज़्यादा सख्त भी नहीं करना है, उसको ज़्यादा टाइट भी नहीं करना है। जैसे कि इसको रोटी बनाया जाता है वैसे इसी तरह इसको भी सेम टू सेम भूनना है, इसको मिक्स करना है। इसको सख्त बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि सख्त कर दीजिएगा तो ये पानी में घुलेगा नहीं और मछली भी बेड नहीं करेगा इसको। अभी ये हो गया तैयार। इसको 2 घंटे बॉक्स में, टिफ़िन बॉक्स में रख दीजिएगा।
फिलहाल हमारे पास अभी बॉक्स नहीं है, तो हम इसको पॉलिथीन में पैक कर देंगे। যারা মুড়ি আছে মুড়ির কথা বলেছি ওকে, সেই জানার বেটা ছিল পয়সার জন্য পরশু দিন। বলতে যখন বলো তখন শুনো। দিয়ে ওই যার মুড়ি আছে খাওয়ার মুড়ি তো এই জারটায় আছে, সেই জারটায় দুটি আছে মোটে, বুঝছো? বলে দিতে হবে, হ্যাঁ বলে দিতে হবে। তো ফলিগুলো নষ্ট করছো না, এমনি চিকচিকা তো গাদা আছে ওই ঢাকা আর মাইটা নিচে, ওগুলো তুই যদি নষ্ট করতো তার বলার কিছু নেই। এত চিকচিকা পড়ে আছে সেগুলো ফেলাই যাচ্ছে বুঝছি। আর এই চিকচিকা ये हो गया तैयार। इसमें थोड़ा सा हवा रखना है, ताकि इसकी जो भाप बना है वो इसके अंदर ही रहे। ये हो गया तैयार। इसको हुक में यूज़ कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना सा ही दोस्तों, ये हो गया। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले दोस्तों। जय हिंद।